बेटी अपने घर से उड़ते हैं। मम्मा, मुझे नानू के घर के सारे रास्ते का मालूम है। अब यहाँ से इधर जाना है और फिर वो सामने वाले बड़े पेड़ों के पास जाकर पश्चिम वाली दिशा में। मेरी बेटी बहुत सियानी चिड़िया बनेगी बड़ी होकर। फिर वो माँ बेटी दूसरे जंगल पहुँच जाती हैं। ये बिस्तर मैंने नया बनाया है। नानू, ये बिस्तर मुझे बहुत पसंद आया है। मैं आज से आपके दिए हुए गरम बिस्तर में ही सोया करूँगी। माँ, अब हम चलती हैं। ठंड का मौसम है, शाम होते ही आसमान से बर्फ गिरने लगेगी। बेटी, ये लड्डू भी लेती जाओ, गुड़िया को चाय के साथ दे देना। ये बेसन के लड्डू है ना माँ? हाँ बेटी, मैंने ये लड्डू देसी घी से बनाए हैं। फिर गुड़िया अपनी मम्मा के साथ वहाँ से चलती है।